सुबह सुबह बहुत बेहतरीन बारिश हो रही है। तो रात 12 बजे से बारिश चालू हुई है, सुबह हो गई बारिश, रुकने का नाम नहीं ले रही। अब जाएंगे और पीछे बहुत बेहतरीन जाम लगा हुआ था, इसमें हमने को रोका ही नहीं, लेकिन वो निकाल के दिया है साइड से। ये देखिए किस तरह बादल छा रहे हैं डूंगरों पे, अभी तक बादल हटने का नाम नहीं ले रहे हो। बहुत बेहतरीन बारिश हो चुकी है। थोड़ा जल्दी चलते हैं ताकि जल्दी पहुँच जाए। पता नहीं है कब रुकेगी। ये देखिए झरने हैं, वैसे पहाड़ों में अच्छा तो है ही देखने के लिए, बढ़िया लगता है।